ହେଉଛି ମାନୁଆଲ୍ ଟାଇପ୍। ତେଣୁ ଆଜିକାଲି ଯେଉଁ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଏସବୁ ଯେଉଁ ଡିଜିଟାଲ୍ ହେଲାଣି, ତେଣୁ ୟାର ବି ଚାହିଦା ଅଛି। କିନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ ଆଉ ଏସବୁ ଜିନିଷ ଶିଖୁନାହାନ୍ତି, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଯେଉଁଟାକି ଆମେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ନ ହେଉଛି ଆମେ ସେରା ସବୁ କରୁଛୁ। ତେଣୁ ୟା ପ୍ରତି ଧ୍ୟାନ ଦିଆଯାଆନ୍ତା କି ଆଉ କିଛି ଜିନିଷ ଆସନ୍ତା। ଆଉ ବଜାରରେ ତ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଏସବୁ ମିଳୁନି, ତେଣୁ ଆଉ ପିଲାମାନେ ବି ଶିଖୁନାହାନ୍ତି। ତେଣୁ ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଭବିଷ୍ୟତରେ ଏଇଟା ଅସୁବିଧା ହେବ ଆଉ କ'ଣ। ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ହଜିଯିବାକୁ ବସିଲାଣି ଟାଇପ୍ ରାଇଟର ମେସିନ୍। କେବଳ ଅଦାଲତ ନିକଟରେ କିଛି ଟାଇପ୍ ରାଇଟର ଦଲିଲ, ଦସ୍ତାବିଜ ଓ ଆଫିଡେଭିଟ୍ ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର ହେଉଛି। ସେତେବେଳେ ବଜାରରେ ଓ କଚେରୀ ନିକଟରେ ଅନେକ ଟାଇପ୍ ରାଇଟର ଦୋକାନ ଦେଖିବାକୁ ମିଳୁଥିଲା। ପୁରୀ ବଳଗଣ୍ଡି ଛକ ଓ ଉପର ନୂଆସାହି ଟାଇପ୍ ରାଇଟର ଶିକ୍ଷା କେନ୍ଦ୍ର ରହିଥିଲା, ତାହା ଏବେ ବନ୍ଦ ହୋଇଗଲାଣି। ମାଟ୍ରିକ୍ ପାସ୍ ପରେ ଚାକିରି ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନେ ଷ୍ଟେନୋ ଓ ଟାଇପିଷ୍ଟ ଶିକ୍ଷା ଗ୍ରହଣ କରୁଥିଲେ। ଏବେ ଟାଇପ୍ ରାଇଟର ବଦଳରେ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନେ ଡିଟିପି ଶିଖୁଛନ୍ତି। ପୁରୁଣା ସହର ପୁରୀରେ ଅଦାଲତର କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ କୋର୍ଟ ଭିତରେ ଟାଇପ୍ ରାଇଟର ରହୁଥିବା ବେଳେ ବିଭିନ୍ନ ଦଲିଲ ଓ ଦସ୍ତାବିଜର ନକଲ ଦେବା ପାଇଁ ଟାଇପ୍ ରାଇଟର ହଲ୍ ରହିଥିଲା। ଏହା ବ୍ୟତୀତ ଓକିଲମାନେ ବିଭିନ୍ନ କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ବାହାରେ ଥିବା ଟାଇପ୍ ରାଇଟରଙ୍କ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଥିଲେ। ଟାଇପ୍ ରାଇଟର ହଲ୍ ହେବା ପରେ ସେଠାରେ 20ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଟାଇପିଷ୍ଟ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିଲେ। ଏବେ ମାତ୍ର 7 ଓ 8 ଜଣ ଟାଇପିଷ୍ଟ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି। କାମ କମିଯିବାରୁ କେତେକ ବୃତ୍ତି ବଦଳାଇ ଅନ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟ କଲେଣି। ତଥାପି ଶେଷ ଟାଇପିଷ୍ଟ ହିସାବରେ ଏମାନେ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିବା ବେଳେ ନୂଆ ଟାଇପିଷ୍ଟ କେହି ଯୋଗ ଦେଉନାହାନ୍ତି। ଯେଉଁ ଟାଇପିଷ୍ଟ ସ୍ୱର୍ଗବାସ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସ୍ଥାନ ଖାଲି ପଡ଼ୁଛି। ଗତ ଫନି ବାତ୍ୟା ସମୟରେ 1 ମାସରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ବିଦ୍ୟୁତ୍ ସରବରାହ ବନ୍ଦ ଥିବାବେଳେ ଟାଇପ୍ର ଗୁରୁତ୍ୱ ବଢ଼ିଥିଲା। ଟାଇପିଷ୍ଟଙ୍କ ଘରକୁ ଯାଇ ଅନେକ ବ୍ୟକ୍ତି ଟାଇପ୍ କରି ଆଣୁଥିଲେ। ବିନା ବିଦ୍ୟୁତରେ ଏହା ଲେଖି ହୋଇ ପାରୁଥିବାରୁ ସବୁ ସମୟ ଓ ସବୁ ସ୍ଥାନରେ ମେସିନ୍ ନେଇ କାମ କରିବା ସମ୍ଭବ ହେଉଥିଲା। मैनुअल टाइप रो प्रिंटिंग जो ये लॉन्जिविटी यार बहुत, किंतु आपणकर डीटीपी हो कंप्यूटर हो यार कलर जो ये धीरे धीरे ये माने आपणकर भैनिश हो जाए। ये आपणकर सबुदिन यहाँ जेहेतु माने पिटा ही काम करा जाउची, पेपर एपटू सेपटू से लेटरटा पार होउची। तेणु यहाँ यार लॉन्जिविटी बहुत, किंतु वर्तमान पिलांकर एप्रति ये आग्रह धीरे धीरे कमिगलानी एवं जो टाइप शिखा जाऊला से इंस्टीट्यूशन सब बंद हो गलानी, जहाद्वारा कि पिला माने कंप्यूटर प्रति बेसी आग्रही होउचंती, किंतु तांकर फिंगर सेटिंगटा या द्वारा हवा कथा जहाँ ता हो पारुनी। तेणु से मानकर स्पीड जो रहा कथा एवं कामर जहाँ आक्यूरेसी रहा कथा से कंप्यूटर रोना। कंप्यूटर रे मैक्सिमम आपणकर भूल तथ्य सबू लिपिबद्ध होउची, जहाद्वारा कि संशोधन होकर पुणी आउ थे आम पुनर्बार ताको करी एठी दाखल होउची कोर्ट कचेरी। टाइप रो वर्तमान सबू सामग्री अवेलेबल होउची। यार वर्तमान नुआ मेसीन प्रोडक्शन होना, किंतु सबू स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल रोचे। कारण इमित काम अच्छी जोटा कि आपणकर मैनुअल टाइप रे ही हो पार, जोटा कि आपणकर धरतु फॉर्म फिलअप कले कि कौन जिनस कले से जिनस गुड़ाक आपणकर कंप्यूटर हो पार ना। से सब जिनस करने मैनुअल टाइप रो निहाती आवश्यक। कंप्यूटर प्रचलन पर टाइप रो व्यवहार आस्ते आस्ते कमिबाकू लागिला। 1874 मसीह प्रथमे टाइप राइटर व्यवहार करा जाइथिला। कागज उपरे टाइप रो शब्द बहु वर्ष पर्यंत लिपिबद्ध रहुथिला। एबे कंप्यूटर अक्षर किछि वर्ष पर फिका पड़ जाउथिबा देखिबाकू मिलिछि। किछि टाइपिस्ट आगामी पीढ़ी टाइप राइटर मेसीन किपरि थिला जानिबा और देखिबा पई साइति रखुछंती। बिजुबाबू शासन काल रे सबु सरकारी कार्यालय रे ओडिया भाषा रे टाइप करिबा पई ओडिया टाइप राइटर जोगाई दिया जाउथिला। ताहा एबे
नष्ट होई गोदाम घरे पड़ी रही। टाइपराइटर मरामती पाई पुरीर टाइपराइटर माने एबे भुवनेश्वर थिबा मेकानिक उपरे निर्भर करुछंती। सेतेबेले टाइपराइटर हाथ को फुर्सत नथिला, भल रोजगार भी हेउथिला। एबे कंप्यूटर जुगरे टाइपराइटर माने बंचिबा पाई संघर्ष करुछंती। अदालत और वकिलखाना निकट में टकटाक टाइप मेसीन चालुथिबा देखिबाकू मिलुछि। हर्मिस, रेमिंगटन, गोदरेज प्राइमर, इंपेरियल, ओलिवर आदि कंपनीर टाइप मेसीन प्रचलन हेउथिला। टाइप मेसीनर कीबोर्ड, काली फिता, कागज रोलिंग पाई स्वतंत्र व्यवस्था थिबारु टाइप करिबा सुविधाजनक हेउथिला। सामग्री आस्ते आस्ते कमिलानी, कारण जेहेतु कंप्यूटर बेसी ये है, ये सब मेकानिक सब आस्ते आस्ते लोप पाईगले। आ बेसी तार ये नहीं ऑफिशियली सब उठीगला सब। किंतु कोर्ट कचेरी चली आज पर्यंत यहाँ हठात दरकार हेले कार ये आसिक भी चलती माने कोर्ट काम गुड़ाक आमर बेसी आमर भैल्यू कौन ना गुड़े आम एक्सपीरियंस नहीं कि आम ये करुचु। धर कहार हैंडराइटिंग कौन ताकू पढ़ा हठात गोटे कंप्यूटर बेलू से करें ना, किंतु आमर यहाँ बहुत आमर अभिज्ञता अनुजाई आम जेकोसी गोटे हैंडराइटिंग देले पढ़ी करी सब चलती। से मेकानिक आसुँच कर चलती जेपर्यंत से मेकानिक थे आउ ये थी से पर्यंत चलती। यहाँ नुआ टाइपिस्ट आ आसुना, कारण यहाँ शिखापी कष्ट हो तेणु से सुविधा तादर कौन मारिदेले गोटे से धर जानी ना गोटे स्पेलिंग तादर मारिदेले स्पेलिंग आसीगला। आम कौन स्पेलिंगटा को आम मन रखा पड़ुची से माने मन रखीचु बहुत दिन धरिक से स्पेलिंग गुड़ाक आमर कहीदेला माने आम से अनुजाई आम ब्रेन को आसी जाए यहाँ से स्पेलिंग होती। टाइप रे लिपिबद्ध अक्षर भूल रहिले ता रबर रे लिभा जाई ठीक करा जाउथिला, किंतु कंप्यूटर ता संभव हेउ नाही। एबे पूरी वकीलखाना निकट रे थिबा टाइप हॉल रे बलराम पाड़ी, कृपासिंधु नायक, रमेश चंद्र पाड़ी, ब्रज महापात्र, अजित पट्टनायक, लिट्टू पट्टनायक, रवि नारायण कर प्रमुख टाइपराइटर भावे कार्यरत थिबा बेले सेमानक अनुभूति प्रकाश करथिले। बार एसोसिएशन टाइप सेंटर रे बर्तमान टाइप कार्यक्रम चालू रोची। समस्ते टाइप को निर्भर करुँच। कंप्यूटराइजेशन हेले टाइप को लोक पसंद करुँच। टाइप रे सरकारी काम चालू रोची। वीडियो जर्नालिस्ट रविनारायण जेना सुधांशुकर रिपोर्ट, तीर्थक्षेत्र लाइव।